एक बार की बात है, हम सबके प्यारे हनुमान जी एक खेत में आते हैं। हनुमान जी उस खेत को बड़ी मेहनत और श्रद्धा से जोतते हैं और पूरे मन से हल चलाकर मिट्टी को तैयार करते हैं। इसके बाद हनुमान जी उस खेत में गेहूं के दाने डालते हैं। कुछ दिनों बाद उस खेत में छोटे छोटे गेहूं के पौधे उग आते हैं। फिर हनुमान जी अपनी दिव्य शक्ति से पूरे खेत में पानी डालते हैं, जिससे पूरा खेत हरियाली से भर जाता है। कुछ और समय बीतने पर गेहूं की फसल काफी बड़ी, घनी और अच्छी हो जाती है। इसके बाद हनुमान जी उस फसल को काटते हैं, उसे बोरों में भरते हैं और फिर उन गेहूं के बोरों को गांव वालों में बांट देते हैं, ताकि कोई भी भूखा न रहे और सभी लोग सुखी और खुश